नमस्कार जय जगन्नाथ आउ यहाँ हूँ पार्ट 2 आम जमी जाइलु कि घटगाँ तारिणी तापर आम आसुचु माने सान घागरा बड़ घागरा बुलापाई तो वीडियो टी भल लगे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करूँ आग को मो सागर जड़ित हो रुहतु जमती आगू आगू ब्लॉगटा देखूँ आउ एंजॉय भी करूँ आ मत भल टे सपोर्ट करूँ आउ तो आम चलिलु सान घागरा बुलापाई देखूँ केते जंगल एरियाटा दिन ठीक अच्छे किंतु राति टे जावा ठीक नुह आउ एपटे साइन भी मरा है जे यहाँ हूँ हाथी जावास एरियाटा जदि आप जीवे तो राति न जाकि दिन में टे गले भल हम निज सेफ्टी देखो बहुत भल जगटा आउे बहुत घंटा पर आम सान घागरा आसिक पहुँची गलु चलते भितर को जावा भितर बहुत सारा भल भल सब जगह अच्छी बुलेकी देखेबी वाटरफॉल अच्छी पार्क अच्छी सब फूड अच्छी चलतु भितर को जावा आउ ये मांकड़ तो प्रबल बहुत सारा चलतु ए आम भितर को जावा आउ देखा यहाँ हूँ पार्किंग एरियाटा हम से गाड़ीटा पार्किंग करके आम बाहर को बाहरिकी आम चलिलु भितर को आठी पाहाच बहुत पाहाच अच्छी तो जदि आपण मैंने ये आसुँच ताहले निज पाद को आग स्ट्रंग करूँ आउ पानी 2-3 बोतल धरी था आउ वयस्क व्यक्ति जमती कि तो चढ़ी ही पारे तो टे स्पेशली किसी अरेंज करके आसी था आउ मो बहुत ठीक से चली भी पार नी माने जेहेतु आंठू प्रोब्लेम अच्छी से चली पार नी तो से बहुत कष्ट एक्चुअली चलती आ मो झील सान झील बहुत आराम से चलती मैंने जमी छाड़ीदेव सी जमी सबुआड़े पलैब देन ये बोटिंग करने भी अच्छी चलते जावा आम से बोटिंग भी करवा मो झी जेहेतु मैंने जिद्दी करूला बोटिंग तो बाबा सीए आउ मो झी एम सब जा बोटिंग कले तो देखो केते सुंदर जगहटा ना आठी माकड़ को देखिकी कहीं जिनपतर भी से नहीं जाए आउ बहुत सारा माकड़ अच्छा तो आम आसिक ये पहुँची गलु ये बोटिंग तो देखो कितने सुंदर लोकेशनटा कितने सुंदर जगहटा तो ये प्रथम आम पिंधापी आमको दिगला सेफ्टी जैकेट देन आम बोट्रे बसिलु बोट्रे बसिकी एंजॉय कलु आपण मैंने भी देखिए एंजॉय करूँ आ वीडियोटी को शेष जाए देखूँ भल लगे प्लीज़ टी शेयर आउ सब्सक्राइब भी करदे आ फुल सपोर्ट दरकार जमती कि आगू आगू टे भल भल वीडियो बन पारे जेहेतु यहाँ मोर फास्ट ब्लॉग तो टिके नर्भस अच्छी देन आपण मानक सपोर्ट रहिले आगू आगू भल जी तो बोटिंग सर सारापर आम भीतर को गलु पार्क भीतर को ये बहुत सुंदर सुंदर लोकेशन अच्छी फोटोशूट माने छोट छुआ तो बहुत ही भल अच्छी हरिण तापर बाघ भालू सबू अच्छा ये माने रियल वाला नुह एमती बनाही
तो देखो मो दी झील तो बहुत ही खुशी अच्छा, बहुत खुशी होती, फोटो शूट कर बाबा तर फोटो सब उठाऊँ आ बहुत ही बढ़िया जगटा। आउट देखो तो मो सान हिरोइनटा केमती दौड़ी दौड़ी आसो ए सी तो बहुत ही खुशी अच्छे एमती फ्री रे पूरा जगह छाड़देव से बहुत ही खेल मैंने कहीं दरकार नहीं से आपे आपे केते खुशी हो मैंने देखो देन यू स्टार्ट होगला पाहाच आ पाद को आग को आग टे स्ट्रंग करेंगे जिते आग को जी जिते ऊपर को जी पाद को प्रथम स्ट्रंग करेंगे बहुत पाहाच बहुत ही कष्ट जी सुंदर जगटा से चलिया बहुत ही कष्ट केते पाहाच चोर चोर तो हालिया देखिबो कौन ए भाई डायनासोर केते मांकड़ देखिलो ये हम गोटे थोर फोटो उठे भल से देखा बनइलु फाइनाली आम आसिक पहुँची गलु वाटरफॉल पाखे देखो केते सुंदर जगटा गला बेलू तो बहुत बढ़िया लगिला कि आसला बेलू पूरा बहुत ही हालिया हो गलु कहीं पहाचरू देखिकी आप जापर केते पहाच भ्यूटा को टे देखु के सुंदर लगुच ना आ एंजॉय करंतु आउपटे देखु के सुंदर पानी आटर ना बहुत सारा माछ भी बहुत अच्छा के सुंदर लोकेशनटा तो आपण मैंने भी निहाती निश्चय आसतु सान घाघरा बुलिया को आ बड़ घाघरा सेमती किसी भी ना किंतु खाली सान घाघरा ही बहुत सारा जिनस अच्छी देखापी फोटोशूट अच्छी छोट पिला अच्छी बड़ रील्स करें बहुत ही सुंदर सुंदर जगह अच्छी। अच्छा
एते पाहाच है सत्वे भी मो सान झील के सुंदर भाव में सीढ़ी चढ़ी जाऊँ जमा तो गोड़ को कष्ट ही होनी बोधे जमी आपण मैंने पाहाच को ही देखूँ केते बड़ बड़ पाहाच और केते सारा पाहाच सांग मैंने ये देखु मो झी पलि आसला बाघ उपर बसिकी फोटोशूट करने आउ बाबा तांकर फोटो उठाउछन्ते। एटा थिला सान घागरार ऑल ओवर लुक। तो आपण मानकु केमती लागिला सान घागरा प्लीज कमेंट रे कहंतु आ मते टिके लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब भी करंतु मो चैनल टाको एंड प्लीज सपोर्ट भी करंतु। एठी हमें बोटिंग करथुलो हूँ मो हीरो देखो केमती चलिक आसो आठी मो हीरो रो लुकटा केमती लगुच आपण मैंने प्लीज कमेंट करके कहतु। वीडियो ये गोटे इंटरेस्टिंग जिनस देखूँ आ देखिले पार्टी पूरा निहाती लाल ही गड़ब। देखो केते सारा आचार आंब आचार आंबुल आचार लंका आचार कोली आचार आ तार टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया थिला। ये फ्रूट सलाड भी कराला फ्रूट सलाड भी बहुत ही बढ़िया थिला। तो आपण मैंने जब निहाती आसुँच ये सान घागरा बुलिया तो प्लीज थोड़े ट्राए करूँ आचार भी ट्राए करूँ। देखो केते सुंदर भाव बना हो गोटे साइड सब चेरमूली जिनस सब थिला जमती कि चिरेता हरिड़ा बाहाड़ा सुंठी बहुत प्रकार बढ़ी सब प्रकार ये पाइपर। देखो केते सुंदर सुंदर बढ़ी हरिड़ा बाहाड़ा सब किसी ये पाइपर। देखो आ निहाती थरे जमती भी बुलवा आसते ये जगटा बहुत सुंदर आ आंबल खटाटा एक्चुअली बहुत ही टेस्टी थिला। लंका आचारटा भी बहुत ही टेस्टी थिला। देन आम पलि आसलु गोटे होटेल को खाइबापी से बुलाबुली करके देन ये खाई पीकि आम रेलवे स्टेशन को पलि आसलु पलि आसिकी आम ट्रेन धरिकी घर को पलि आसलु। तो ये वीडियोटी भल लगे प्लीज आउ थे कहीदे कमेंट करेंगे सब्सक्राइब भी करेंगे। तो रोचे जय जगन्नाथ। आपण मानक न्यू ईयर केमती कटिला प्लीज कमेंट रे कहंतु। थैंक्स फॉर वाचिंग।